सरगोदा से अल्तम शमीम रफीक भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक सरगोदा में 4 साल कबल चोरी होने वाला ट्रक बरामद कर लिया गया। थाना साजिश शहीद पुलिस की बड़ी कार्रवाई। पुलिस ने चोरी में मुलविस मुलजमान को गिरफ्तार करके हवालात जुडिशल कर दिया। गिरफ्तार मुलजमान के कब्जा से चोरी शुदा ट्रक कुल मालियती माल मसरूका 60 लाख रुपए बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजमान ने 4 साल कबल ट्रक चोरी किया था। बरामदा माल मसरूका बादस कानूनी कार्रवाई असल मालकान के हवाले कर दिया गया। बेहतरीन कार्रवाई पर DPO ने SHO थाना साजिश शहीद इंस्पेक्टर इम्तियाज अहमद और इनकी टीम को शाबाश दी।